हेलो फ्रेंड्स, आप लोग सब कैसे हो फ्रेंड्स। आज हम दोनों दोस्त मिलके मोबाइल ख़रीदने के लिए जा रहा हूँ। ये जो रील बुक्स देख रहे हैं ना, इसमें जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, हम लोग के साथ रहिए। ये जो सामने जो रील बुक देख रहे हैं ना, इसमें जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स साथ में रहिए। हेलो फ्रेंड्स, ऑलरेडी 2 मोबाइल ख़रीद के लेके आया जो रील बुक्स से। देखिए फ्रेंड्स, ये है Honor 10 Lite 128 GB रोम। ये एक जवाल है, जवाल नहीं है मोबाइल। और ये एक है, इसका नाम है Samsung Galaxy A70 में देखा रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है A70, सैमसंग गैलेक्सी A70। ये है A70 और ये है Honor 10। तो अभी रूम में जा रहा हूँ। फ्रेंड्स अनबॉक्सिंग स्टार्ट। तो फ्रेंड्स अभी सील खुल रहा हूँ। इतना तो ये उसका फातूरा है, रिसीट है। ये देखिए फ्रेंड्स, 1199 प्राइस है इसका। ये देखिए फ्रेंड्स, A70। उसका ब्लैक कलर है। ये कैमरा, ये देखिए फ्रेंड्स, 32 MP प्लस 5 MP प्लस 8 MP, 32 MP फ्रंट कैमरा। देखते हैं क्या क्या है। इसका अंदर पहले देखता हूँ क्या है। एक कवर दिया है और कुछ गाइडलाइन है। ये पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, ये रहने दो, और कुछ नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, सुपर फास्ट चार्जर। ये है चार्जिंग केबल, ये है हेडफोन, और एकदम नीचे दिया है जो सिम निकालने के लिए। ये जो पिन है, ये सिम निकालने के लिए दिया है। ये कहाँ से आया नुसरियल? ये रहने दो। तो अभी देखता हूँ मोबाइल। तो फ्रेंड्स देखिए, सैमसंग गैलेक्सी A70 वो फिंगरप्रिंट है। उसका बैटरी कितना है? 4500 मेगाहर्ट्ज उसका बैटरी है। तो अभी मैं सील खुल रहा हूँ। उसका जो वाह, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। बैकग्राउंड पीछे देखिए, ये मेरा जो ट्राइपॉड है वो भी आ गया। ये देखिए 3 कैमरा है, एक फ्लैश है। इस तरफ एक
स्पीकर है, ये चार्जिंग करने के लिए, ये हेडफोन का एक माइक है, इसमें सिम का, ये वॉल्यूम अप डाउन, ये ऑन ऑफ। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी ऑन कर रहा हूँ। Let's go. Term and conditions. Next. What's that? Skip for now. Skip. Skip. Face fingerprint. Not now. ये बाद में लगाएगा. Face fingerprint, पैटर्न, पिन, पासवर्ड सब कुछ है. ये बाद में लगाएगा. अभी skip कर रहा हूँ. Next. मेरे पासवर्ड ये अभी नहीं है, ये बाद में skip. सब कुछ स्किप करते करते आप लोगों को दिखाने के लिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑलरेडी ऑन हो गया। वाह, बहुत बढ़िया है। पहले देखता हूँ कैमरा। ये देखिए फ्रेंड्स, कैमरा बहुत बढ़िया है। ये देखिए बैक कैमरा। कैमरा ये देखिए फ्रेंड्स, बैक कैमरा बहुत ही अच्छा है। तो फ्रेंड्स, A70 मोबाइल कैसा लगा, ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपना दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और जो बंदा मेरा चैनल में नया आया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कीजिए